हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं वन प्लस फ़ोन में कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे और अब यहाँ पर आने के बाद फ़ोन ऐप को ढूंढना है जिस ऐप से फ़ोन लगाते हैं। तो देखिए नीचे आएंगे तो ऐप मिल जाएगा, यहाँ पर आ चुका है, इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देखिए स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। और ऐसा करने से फ़ोन से कोई नंबर डिलीट नहीं होगा। और अब बैक आना है तो इसी सेटिंग्स में यहाँ पर परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। और अब यहाँ पर चेक करना है, अगर कोई परमिशन रहेगी जो अलाउ नहीं होगी तो उसे अलाउ कर देना है। जैसे कि यहाँ पर नॉट अलाउ का ऑप्शन है, इसके नीचे जो भी परमिशन है अलाउ नहीं है तो हम इन पर क्लिक करते हैं। और अब ऊपर अलाउ का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करते हैं और बैक आते हैं। देखिए परमिशन अलाउ हो गया। तो इस तरह से चेक करके सभी परमिशन को अलाउ कर देना। तो देखिए अब हमने कर दिया। इतना करने के बाद अब बैक आना है और अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना कर लेने के बाद अब बैक आना है होम स्क्रीन पर। और अब जैसे ही इतना कर लेंगे फिर जब आप कॉल करेंगे तो आवाज़ जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और इस तरह ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।